हेलो दोस्तों, मैं आज ये वाल एंड कमोड ठीक करने वाला हूँ। तो इधर क्लास से दिखाओ, ये वाल एंड कमोड। ये इधर चेयर ब्रैकेट नहीं लगा है, हम लगाने वाले हैं इसके थ्रू, फास्टनर के थ्रू। जो शायद चेयर ब्रैकेट से भी बेटर है, इससे मजबूत भी रहता है। ये फुल एसएस में है और उसके लिए हम ये ग्राइंडर का फिट लगा लिए 12 mm का। चलिए देखते हैं कैसे लगाते हैं इसे। ये इस तरह से पहले कमोड लगा लेंगे। ये इस तरह से लगाने के बाद इसको थोड़ा सा सीधा देख लेंगे, इसको मार्किंग कर लेंगे। इसके बाद हम ग्राइंडर से होल करेंगे। ये भी दोनों फास्टनर बिल्कुल लग चुका है, अब कमोड इसमें लगा सकते हैं।